ये देखो प्लम्बर की गलती जो है, इसने ये इंडियन सीट यहाँ फिट कर दी। चारों साइड से मार्जिन एक तो एक जैसा नहीं छोड़ा है। दूसरा फ्रंट में देखो ये जो नलके की जगह है, ये यहाँ पे पानी का डब्बा नीचे रखना है, तो इसकी जो ये नीचे थड़ी है ये यहीं तक आ रही है। आगे बताइए, कम से कम इसको 1 फुट तक आगे देना चाहिए, फिर ये डब्बा कहाँ रखेंगे। तो ये प्लम्बर साहब जो है ये गलती करके गए हैं। अब दूसरे मिस्त्री को आकर इसको ठीक करना पड़ेगा।